जब देश भूखा था, अनाज इंपोर्ट करने के पैसे तक नहीं थे, तो हमारी सरकार और पूरा सिस्टम हाथ जोड़कर गए थे किसान भाइयों के पास कि भाई बाप मदद कर दो, अन्नदाता हम भूखे हैं, मदद कर दो। उसके बाद किसान अपनी मेहनत से ग्रीन रेवोल्यूशन लेके आता देश में। और अब जब मतलब निकल गया है तो कौन किसान? किसान तो बोझ है यार। किसान की जरा सी मदद हुई तो खैरात दिखती है, लेकिन जब बड़े बड़े बिजनेस हाउसेस को लाखों करोड़ों का कॉर्पोरेट टैक्स माफ किया जाता है, तब उसे ये लोग एक नाम है कमाल का इंसेंटिव कहते हैं। सर, देश में किसानों के लिए पॉलिसी